दोस्तों चेन्नई और गुजरात का फाइनल मुकाबला सारा अली खान और विकी कौशल भी देखने पहुंचे हैं। दोनों ही स्टेडियम में दिखाई दी और जब बारिश हो रही थी तो दोनों बारिश रुकने का इंतजार कर रहे थे। वहीं बीसीसीआई अध्यक्ष जयशाह भी स्टैंड में देखे गए और वो भी जल्द मैच शुरू होने का इंतजार करते देखे गए। तो बता दें कि इस फाइनल मुकाबले में बारिश ने उस समय खलल डाला जब चेन्नई सुपर किंग्स का पहला ओवर चल रहा था और बारिश इतनी तेज थी कि मैदान को सुखाने में ही 1 घंटे से ज्यादा लग गया।